सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी मैंने एक व्लॉग एंड किया था और अभी एक न्यू व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अभी हम बाहर जाने वाले हैं, तो वही हमारी फैमिली ट्रिप। तो गाइस हम लोग नीचे आ चुके हैं, अब कार में बैठेंगे। ये है मेरी मम्मी हाय करो। हाँ, तो ये हमारी कार और पापा निकालेंगे बाहर, फिर हम सब बैठेंगे। अब दीदी ऊपर गई है घर में क्योंकि पानी की बोतल ही लाना भूल गई थी, तो उससे भेजा हमने, उसकी गलती थी वो। अभी यहाँ पे कातरस लेक बहुत फेमस है यहाँ पे, चौपाटी बन जाता है। हाँ, और वहाँ पे पहाड़ी है ना, हम वहाँ पे जाने वाले। गाइस व्यू देखो यहाँ पे, बहुत अच्छा व्यू है यहाँ से। अभी मेरी स्कूल आएगी, वो दिखाता हूँ मैं आपको। से भी लोग कैंपस के लिए आते हैं और हमारे स्कूल में आर्मी की ट्रेनिंग के लिए भी लोग आते हैं, दिल्ली बॉम्बे से। तो गाइस देखो, यहाँ से एंटर करना पड़ता है। स्कूल देख के शायद हर एक का सपना हो सकता है। हाँ, ऐसे स्कूल में पढ़ोगे। अभी इसके बीच में स्कूल है मेरी। हा जो रस्ता साताऱ्याला जातो, आणि त्याच्यामध्ये खूप आपल्या इथं फोटो काढायला पाहिजे। त्याच्यामध्ये खूप आपले शिवाजी महाराजांचे फोर्ट्स आहे, जिथं त्यांनी स्वतः बनवलेले, काही जिंकलेले हे स्पोर्ट आपल्याला रस्त्याला लागतात। हे जंगल आहे इकडे। इथं कुठं फोर्ट आहे? पण फोर्ट आहे पुढे, सिंहगड आहे, तोरणा आहे, खूप सारे फोर्ट आहे। त्या फोर्टला आपल्याला व्हिजिट द्यायला पाहिजे। आणि हा एक रस्ता मस्त आहे। और ये खूबसूरत नजारा देखते देखते सगळीकडे हिरवगार आहे, डोळ्याला थंडावा मिळतो।
तर आपण कितीतरी महिन्यानंतर आले. गाइस अभी वहाँ पे टनल है, हम उसके अंदर से जाएंगे. वो पहाड़ के बीच बहुत बड़ा टनल है वो. तो अभी आएगा वो. इथे थांबायचं का थोडा फोटोशूट करायला? हाँ मम्मी. वाह क्या भारी व्यू है, कितना अच्छा नजारा है गाइस. आप एक बार विजिट करना चाहिए यहाँ पे. हम यहाँ पे थोड़ा रुकेंगे अब. गाइस व्यू देखो यहाँ का. मम्मी इस टनल से जाने वाले हम. ये पीछे अभी तो गाइस हम यहाँ पे रुके स्नैक्स के लिए. यहाँ पे कैलाश बेल के यहाँ पे बहुत फेमस है ये जगह, ये कैलाश बेल. तो अभी वहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे, फिर निकलेंगे घर के लिए.